साथियों नमस्कार, मैं विनय स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का अपने YouTube चैनल आवर पास्ट एंड फ्यूचर पर। और साथियों हम लोग तैयारी तो कर ही रहे हैं, लेकिन बीच में ही थोड़ी-सी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों तक पहुंचा दूं। तो सूचना ये है कि आप जानते होंगे कि अभी पीछे 2020 में एक एग्ज़ाम कंडक्ट कराया था सीबीएसई ने और ये वेरियस पोस्ट्स के लिए था। इसमें जूनियर असिस्टेंट से लेकर के सीनियर असिस्टेंट और बहुत सारी पोस्ट थी। बट आई अप्लाइड फॉर जूनियर असिस्टेंट जेए और आई क्वालिफाइड दैट। उसके बाद क्या हुआ कि आप देख सकते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग कंडक्ट ऑफ स्किल टेस्ट, एक्चुअल में ये सूचना नहीं मिल पा रही थी कि इसका स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग टेस्ट कब होगा। लेकिन आप देख सकते हैं कि अभी शाम को 7 बजे एक मेल जो रिलीज किया गया है सीबीएसई द्वारा, आप देख सकते हैं। तो ये मेल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ और इसमें डिटेल जानकारी दी गई है उस एग्जाम के बारे में कि वो कब कंडक्ट किया जाएगा। तो डियर कैंडिडेट, विद रेफरेंस टू द कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट फ्रॉम 28 टू 31 जनवरी 2020। तो ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था 28 से 31 जनवरी को और 2020 में। तो उसका रिजल्ट आउट हुआ बाद में, और जो बच्चे शॉर्ट लिस्ट किए गए टाइपिंग के लिए तो उनके पास ईमेल भेज दिया गया। तो उस समय ये कंफर्म नहीं हो पा रहा था कि इसकी डेट कब है, ये कब ये कराया जा रहा है, लेकिन आप देख सकते हैं कि अब पूरी डिटेल इसकी मिल गई है। तो you are provisionally shortlisted to appear in skill test. The details skill test are as under। तो साथियों ये अपनी डिटेल है और ये है एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर CBSE 1309413 और पोस्ट जूनियर असिस्टेंट, ये आप लोग देख सकते हैं। एग्जामिनेशन सेंटर है दिल्ली NCR और डेट ऑफ एग्जामिनेशन है 20 फरवरी 2021 को। तो साथियों अपनी टाइपिंग रहेगी 20 फरवरी 2021। तो जूनियर असिस्टेंट जो यूपी ट्रिपल एस सी का है, उससे पहले एक और टाइपिंग अपने को देनी है और वो है सीबीएसई जूनियर असिस्टेंट की। तो 20 फरवरी 2021 को जैसा भी होगा, जैसी भी टाइपिंग होगी, वो सारे अनुभव आई विल शेयर विद यू। और जो हमारे साथी हैं जो फर्दर आगे तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो टाइपिंग से जुड़ी हुई हो या अन्य चीज़ों से, तो वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और ख़ास तौर से इलाहाबाद हाईकोर्ट आरओ के लिए, इलाहाबाद हाईकोर्ट आरओ एआरओ की जो वैकेंसीज आने वाली हैं और उसके बाद जो अन्य वैकेंसीज आने वाली हैं, उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। और उस टेलीग्राम का लिंक मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर दे दूंगा, तो आप लोग वहां से जाकर के कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। और साथ ही हमारी एक मैप सीरीज चल रही है, मैपिंग, अभी इंडिया मैपिंग चल रही है, उसको कंप्लीट करें। और साथ ही साथ आप लोग कंप्यूटर की जो क्लासेस हैं उसको भी कंटिन्यू कर लीजिएगा। और एक चीज और एक सवाल, जो सीबीएसई जब रिजल्ट आया था वो काफ़ी बच्चों ने पूछा मुझसे, लेकिन उस समय आई कुड नॉट आंसर द क्वेश्चन। रीज़न ये था कि आई वॉज बिजी विद अनदर थिंग्स। और अब मैं उस सवाल का आंसर आप लोगों के साथ शेयर भी कर रहा हूँ। एक्चुअल में बात थी कट ऑफ की, लेकिन कट ऑफ तो मैं नहीं बता सकता कि व्हाट वाज द एग्जैक्ट कट ऑफ फॉर दिस एग्जाम। बट कुछ बच्चों ने जो सवाल पूछा कि हाउ व्हाट वाज योर स्कोर, तो स्कोर क्या था ये हमें थोड़ा सा बात करने वाली थी। तो आई एम शेयरिंग। तो उस समय क्या हुआ कि आई कुड कंप्लीट ओनली 71 क्वेश्चंस और इन दिस आई गोट 142 मार्क्स, कॉज वन एंड ईच क्वेश्चन हैड टू नंबर्स। मतलब हर सवाल का जो इक्वल मार्क्स थे वो दो सवालों के, मतलब दो नंबर्स के, एक सवाल दो नंबर का था। और इस तरीके से आपने या हमने 142 मार्क्स गेन किए। तो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन क्या हुआ, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन क्या हुआ, जो भी या तो नंबर इंक्रीज हुए हों उस हिसाब से या अन्य चीज़ों के हिसाब से, बट फाइनली आई वाज शॉर्ट लिस्टेड फॉर स्किल टेस्ट। कुछ बच्चे या यूट्यूब पे कह लीजिएगा काफ़ी हंगामा था कि 80% से ज़्यादा या 80% से नीचे कुछ नहीं होगा या कुछ नहीं होगा। तो आई वॉज ऑल्सो कन्फ्यूज, बट फाइनली यू कैन सी, आप लोग देख सकते हैं कि द फाइनल रिजल्ट ऑफ दिस, मतलब कंक्लूजन क्या है कि आई वॉज शॉर्ट लिस्टेड। तो अभी फिलहाल 20 फरवरी 2021 को एग्ज़ाम है, तो आप लोग देख सकते हैं। और जिन लोगों के एग्ज़ाम है वो भी अच्छे तरीके से दें, और उन सभी लोगों के लिए ऑल द बेस्ट जो मेरे साथ एग्ज़ाम देने वाले हैं। और अपनी सारी चीज़ें या अपनी जो भी एक्सपीरियंस मुझे वहाँ से मिलते हैं वो मैं आप लोगों के साथ बिल्कुल शेयर करूँगा। और हाँ, टाइपिंग से रिलेटेड कुछ टिप्स हैं जो मैं आपको बाद में आने के बाद ज़रूर शेयर करूँगा, या पहले भी शेयर कर सकता हूँ, लेकिन
आप लोग ये काम जरूर करते रहिएगा। जो खास तौर से इलाहाबाद हाई कोर्ट वाले हैं, वो अपना स्टेज 1 का जरा तैयारी अच्छे से करते रहें। तो बाकी चीज़ें मैं बाद में शेयर करूँगा। आज के लिए इतना ही, और अपनी वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद।